यदि आपने नाम जप कर लिया तो आपको पछतावा नहीं रहेगा। अगर नाम जप नहीं किया तो पछतावा रहेगा। पुण्य कर्म तुम्हें बचा नहीं पाएंगे, नाम जप बचाएगा। भगवान नाम जप कर इसको बुद्धि को ठीक करना है। राधा राधा बोलो, सही आचरण चलो, भोजन सही करो, अभी सब जीवन ठीक हो जाएगा। हम लोगों से गलतियां होना स्वाभाविक है, लेकिन सुधार करें, उसी गलती में ना फंसे रहे। अपने लोग बहुत गलतियां किए हैं और चाहते हैं कि हम सुखी हो जाएं। कैसे सुखी हो? फसल में बोओगे बमूर, चाहोगे दाक्षुआरा, तो मिलेगा क्या तुम्हें? तो एक कर्म भूमि है। आप जो कर्म कर रहे हो उसका परिणाम बहुत गलत